Press the bell icon and never miss a video from Daily Awaaz. सत श्री अकाल डेली आवाज़ वेख रहे सारे दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत ते मैं हाँ ताड़ा अपना बिट्टू चकवाला। दोस्तों आज दे इस खास प्रोग्राम दे विच असी ताड़े नाल एक बहुत ही सत्कारयोग शख्सियत जिन्हां नूं अक्सर ही असी लैके ताड़े रूबरू हुंदे आ रहे हैं। अज फिर बिल्कुल लुधियाणा दे बिल्कुल विचकारले हिस्से तों सरदार बलकौर सिंह नूं लैके ताड़ी खिदमत दे विच हाजिर हां। सरदार बलकौर सिंह अक्सर तुसीं सोशल मीडिया ते उहनां दीआं बहुत सारीआं मुलाकातां वेखदे हो। मुलाकातां दे विच उह बहुत सारे विषयां नूं छोंहदे ने ते अपने विचार रखदे ने। अज असी उन्हां दे घर दे विच बैठे हाँ ते उन्हां दे नाल गल्लां बातां करांगे। इन्हीं दिनी जिहड़ा सोशल मीडिया ते एक रौला चल रहा समाज सेवा दा, समाज सेवा पंजाबियां दे विच एक भावना अपना दसवंध कढ़न दी ते किते ना किते जिहड़ी समाज सेवा ते लोकां ने सवाल उठाउणे शुरू कीते ने। इस समाज सेवा बारे समाज सेवियां बारे सरदार बलकौर सिंह अपनी की राय रखते हैं, क्योंकि अक्सर ही चलंत मुद्दों पर अपनी राय रखते आए हैं। अज दे इस प्रोग्राम च आपां उन्हां नाल गल्लबात करांगे। बहुत बहुत स्वागत है जी तुहाडा। ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਖਾਸਾ ਗਾ, ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ 100 ਕਮਾਇਆ ਤਾਂ ਮੈਂ 10 ਕੁ ਰੁਪਏ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਸੇ ਲੋੜਵੰਦ ਬੇਸਹਾਰਾ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਜਿਹੜੀ ਦਸਵੰਧ ਕੱਢਣ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਸੌਖੇ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਕਹਾ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ, ਦੁੱਖ ਵੇਲੇ ਬਾਂਹ ਫੜਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ, ਇਹ ਭਾਵਨਾ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਤਾਂ ਜੀ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰਕੇ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀਆਂ 'ਚ ਭਾਵਨਾ ਆਈ ਹੈ ਜੀ। ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਨੇਕ ਕਮਾਈ 'ਚੋਂ, ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ 'ਚੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦਸਵੰਧ ਕੱਢ ਕੇ ਨਾ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ। ਔਰ ਇਹ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਹ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਭਾਵਨਾ ਦਾ ਬੜਾ ਮਾਣ ਹੈ। ਖਾਲਸਾਈਡ ਵਾਲੇ ਔਰ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਲੰਗਰ ਲਾਏ, ਕਮਾਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਥਾਂ 3-3 ਲੱਖ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲੰਗਰ ਪੱਕ ਰਿਹਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੁਰਕੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ। ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਅਮੀਰ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਦਾਨ ਵਿੱਤ ਸਮਾਨ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿੱਤ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਅਤੇ ਉਹ ਖਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਲੰਗਰ ਲਾ ਕੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਲੰਗਰ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਲੰਗਰ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀਆਂ, ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੇਲ ਹੋਈਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲੇ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜਾ ਰਗੜ ਕੇ ਲਾਉਣਾ ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਵੇਲੇ ਹੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ? ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਭੈੜਾ ਕਰੋਨੇ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਭੈੜਾ, ਉੱਧਰੋਂ ਆਰਥਿਕਤਾ ਟੁੱਟ ਗਈ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਛੁੱਟ ਗਈ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਛੁੱਟ ਗਏ, ਦਿਹਾੜ ਮਿਲਣੀ, ਕਈਆਂ ਕੋਲ ਤਾਂ 2 ਡੰਗ ਦਾ ਆਟਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦਿਨ ਦਾ ਵੀ ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਲੋਕ ਰੋਜ਼ਮਰਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਿੱਤ ਦਾ ਨਿੱਤ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵਿਚਾਰੇ ਘਰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਦੇ ਰਾਜਾਂ ਨੂੰ ਗਏ, ਰਾਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧੱਕੇ ਖਾਧੇ, ਰੇਲਾਂ ਥੱਲੇ ਆ ਕੇ ਵਿਚਾਰੇ ਮਰ ਗਏ, ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡਾਂਗਾਂ ਵੀ ਭਰਾਈਆਂ, ਆਹ ਵੀ ਕਮਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ? ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਨਿਭਾਤੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ, ਸੇਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਾਹਰੋਂ ਪੈਸਾ ਆਉਂਦਾ NRI ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ, ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਰਚਿਤ ਚਿਹਰੇ ਵੀ ਵੇਖੋਗੇ, ਨੌਜਵਾਨ ਕੁਛ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਵੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਵੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵਕ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਉਂਗਲ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਰਹੇ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ NRI ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਭੇਜਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਸਵਾਲ ਉਠਾਏ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਵਾ ਪੈਸਾ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਹਿਸਾਬ ਦਿਓ ਅਤੇ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਰਾਏ ਆ? ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ, ਦੇਖੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹਮਦਰਦੀ ਬੰਦਾ ਜੀ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਹਮਦਰਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹਮਦਰਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਬਿਊਰੋਕਰੇਸੀ ਦੀ ਹਮਦਰਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਵਪਾਰੀ ਦੀ ਹਮਦਰਦੀ ਹੈ, ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ? ਅਤੇ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸਾ ਪੰਜਾਬੀ ਬਾਹਰ ਦਾ NRI ਭੇਜ ਦਿੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਖੋਹ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੇ, ਬਾਹਰੋਂ ਕਮਾਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਭੇਜਤਾ ਅਤੇ ਲੈ ਉਹਨੇ ਇੱਥੇ ਖਰਚਤਾ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਕਿਹੜਾ ਡਾਕਾ ਮਾਰ ਰਿਹਾ? ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਇਕੋਨਮੀ 'ਤੇ ਡਾਕਾ ਵੱਜ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਇਨਕਮ ਟੈਕਸ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲਿਆ, ਬਾਹਰ ਦੀ ਕਮਾਈ ਇੱਥੇ ਭੇਜੀ, ਇੱਥੇ ਖਰਚਤੀ, ਜੋ ਕਿਸੇ ਜਿੰਨੀ ਕਹੀ ਹੈ, ਇਹ 'ਚ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਵਾਲੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਈ? ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕਾਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੈ।
पर लोग तो यह कह रहे हैं कहिंदे भी जे किसी घर नूं पैसा 1 लाख रुपया आ जाता उहदे चों उस जो पोस्ट पाई जाती है वीडियो पाई जाती है भी फलाना बलकौर सिंह का मान लो घर बनाउणा उन्होंने घर नूं लोड़ आ तो वीडियो वेख के कई लोग जो पैसे भेज देंगे ने पैसे तो शायद घर तक एक जने के पैसों ना बन जाता बाकी पैसों का हिसाब नहीं दिता जाता मारते हैं इन नहीं पई भी हिसाब किताब भी ना कोई हो किसी बंद ने एक भेजता तो अखा मीच के उत्थे सिटी जाते पैसा एक गल जचदी नहीं है पैसा इन्ना भी वाद नहीं है भी जे कोई बंदा इतने भेजे तो वह हिसाब किताब भी ना होना को भी वादू पैसा नहीं है वहम है बहरों बैठे ना बड़े संजम जिंदगी जीते ने वो किरत करते हैं ठगी ठोरी उ कोई थान नहीं टैक्स चोरी कोई थान नहीं उत्थे सरकारां दे कानून बड़े सख्त ने पर बलकौर सिंह जी वो कहिंदे सानूं दुख ही है जिहड़े सवाल उठा रहे ने वो 2-3 मुंडे NRI ने एक बघेल सिंह है ते एक सुखा है वो कहिंदे ने कि सानूं साडी जेब चों बेशक जांदा जां नहीं जांदा असीं बाद च दस्सांगे सानूं दुख इस गल दा वी NRI दा पैसा सही जगह ते लगना चाहीदा हाँ जे कोई गलत है तो उहदी निगाह रखण ठीक है ना किसी डाकू नूं ना दे देण किसी चोर नूं ना दे देण किसी टैक्स एवेडर नूं ना दे देण बिल्कुल ना देण जिहड़ा लोड़वंद उहनूं देण उहदी अपना एसोसीएशन बनाउण NGO बनाउण तो उस पता लगे वाकई इन्ना पैसा आया तो पैसा खर्चा गया जिहड़ा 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 पैसा आ रहा वो नौजवानों का इत्थों कहना कि असीं ला रहे हाँ तो उहदे विच गोल्डी होनी है पंजाब पुलिस वाले गोल्डी PP है तो पनीत है तो होर भी मुंडे ने जिहड़े सेवा निभा रहे ने उन्हां दा कहना कि असीं पैसा बड़ा सही जगह पर ला रहे हैं तो सानू जिहड़े साडे जान पछाण वाले भेजदे आ असीं सही लोगों के घर भी बना के दिते आ असीं प्रोपर उहदियां वीडियो भी पाउने आ पर उन्हां तो जिहड़ा हिसाब जिहड़ा जनतक तौर पर मंगया जा रहा भी तुसीं लोकां सामने दिओ जनतक तौर पर कहदा हिसाब है कोई सरकार दे खजाने चो पैसा आया आडिट कहदा हुंदा सरकार दे खजाने का जो कोई खर्चता ना सरकार के खजाने दे चो जो पैसा लगता है ना पब्लिक के खजाने चो जो पैसा लगता है उहदा हिसाब हुंदा उहदा आडिट हुंदा ये प्राइवेट बंदे ने हमदर्दी करके भेजते हैं तो किसी ने हिसाब किताब रखने का मतलब तो मैंने समझ नहीं आता तो इन्ना कि वाधू पैसा कि जो बंदा इतने लटा फिर दसो भी उन्होंने कोई डिस्ट्री ला के 2 नंबर की शराब तो नहीं शुरू करती कोई फीम का काम तो शुरू तो नहीं करता कोई अत्तवाद का काम शुरू तो नहीं किया जे ये नहीं तो मतलब जड़ा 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 धन आया है वो सही जगह पर लगे जे मान लो बाहरों पैसा आता है उस 50% किसी के घर पर किसी की लोड़ते लग जाता है बाकी का 50% पैसा जो लोगों सामने नहीं आता जे उस कोई भी समाज सेवक है जो आपके को रख जाता इनू तुसी किवें समझदे हो फिर जिन्होंने भेजो पुछे भी मेरा पैसा लगे कि नहीं कहने का भाव सिर्फ उही पुछ सकते अधिकार है ना सानू कोई जिन्हें कोई दिता नहीं कदे किसी की मदद नहीं की उन्होंने अधिकार कोई नहीं अधिकार उस है जेडे ने दिता भाई साहब मैं तेन $10,000 भेजे है कितने लग्या वो पूछ सकता है वो पूछे धन भाग वह अधिकार है सरकार मेरा ख्याल सरकार का कोई हक नहीं है सरकार दिता तो कम सरकार तो करे लोगों का वो तो कम ही नहीं करती ये तो लोग ही करते हैं बेचारे देखो किसी के घर दुख च कौन कम आ बहर ले NRI थोड़े ला लो भी पंजाब दे विच हड़ आए सी ना थोड़ी हड़ दे विच किने मदद की घर भी ढाए फसलां भी बर्बाद होइयां ना पशु भी मरे किने मदद की केरल वाले ने करती मद्रास वाले ने करती बिहार वाले ने करती UP वाले ने करती गोली मारो हिमाचल वाले ने करती राजस्थान वाले ने करती मध्य प्रदेश ने करती किसी ने नहीं की उधर आए हड़ केरला च सुनामी आई तो मदद की ने की पंजाबियों ने आप इन लोगों ने डका किसी का करना नहीं जे कोई पंजाबी बंदे करते हैं तो वह हिसाब पूछते हैं मैं समझ नहीं भी कहदा हिसाब है जहाँ सरकार के खजाने चो पैसा लेके कोई बंदा लावे तो वह खावे वह हिसाब है जिहड़े प्रवासी पंजाबी पैसे भेजते हैं उन्हां पैसों नूं पंजाब दे विच तुसीं समझदे हो कि ठीक है लग रहे लगने चाहीदे ने लोगों का भला हो रहा उन्हां लोगों के भेजे हुए पैसे नूं सही जगह पर लगे तो उन्हां दी संतुष्टि भी होवे पैसा गलत हत्थां च ना जावे भावें उह मैं लैके ला रहा जां तुसीं ला रहे हो जां तुहाडे ते लग रहा उह किवें पारदर्शिता किवें आऊ की तरीका एक मिनट जरो बेटा भी जिहड़ा बंदा आपदी जेब चों पैसा लाउंदा है उन्हें कमाई की है उन्होंने पता है भी कमाई किवें की है बड़ा औखा है वो पैसे की दुरवरतों तो नहीं चल सकता नहीं चलूगा बिल्कुल तो उन्होंने पूरा हक पुछ सकता उन्होंने जवाब नहीं दे सकते सपोज कर ले उन्होंने जवाब देता तो दुबारे नहीं भेजू मान लो इन्हें एक बार गलत करता तो जवाब भी देता दूजी बार भाई साहब बंद है बंद फिर मंगा लन इस करके मैनू ऐ लगता भी जिमें जो सही काम पंजाब कोई भले का हो रहा है वो तो दूषणबाजियां करके ना दूषणबाजियां करके एक काम रोकना चाहते हैं
क्योंकि पंजाब दे विच नहीं चाहते कि पंजाब दे लोग किसे दुख चो बाहर आउण, किसे पीड़ चो बाहर आउण, किसे तंगी चो बाहर आउण, किसे कलेश चो बाहर आउण, किसे संताप चो बाहर आउण, या दे नहीं एक कुटे ठीक ने। तुसी एक्साइज डिपार्टमेंट दे विच रहे हो, बोतल बोतल दा हिसाब हुंदा, हर एक चीज़ दे लेजर लगे हुंदे आ, प्रॉपर तुसी हिसाब भी चेक करदे होवोगे, ते ए जिहड़ा हिसाब किताब किवें रख्या जावे, थोड़ा जिहा दसो लोकां नूं जिहड़े सेवा निभा रहे ने जां भेज रहे ने, किवें सौखे तरीके नाल इहनूं पारदर्शी कीता जा सकदा। पहली गल तां इह वी जदों इधर पैसा आउंदा जी, उह ट्रांसफर हुंदा ना, ते ट्रांसफर दीआं एजेंसियां जी थोड़े लुधियाणे शहर च किन्नियां, उत्थे थोनू वो पैसा जो दिंदे आ, थोड़ा वो आधार कार्ड लेंदे आ, बिल्कुल रसीद भी मिलदी आ, कार्ड लेंदे आ, रसीद लेंदे आ, थोड़ी फोटो लाउंदे आ, थोड़े दस करवाउंदे आ, सारा कुछ करदे, होर की बाकी की रह गया जी। बिल्कुल होर की है, तीन चीज़ें ना, फिर जिहदे कोल पैसे जांदा फिर उहने अगे खर्चना हुंदा, वह वेखदा भी किन्ना खर्च आउंदा, वो खर्च दिंदा, जे वो तो नहीं खर्चा जांदा, जिहने भेजिया वो पुछदा भाई साहब मैं तैनूं भेजा था $10,000 लगा तो पाँच हज़ार भी नहीं, तो पाँच कितने आ, मकसद पूछा जा सकता पूरी बात, वो पूछे टुचरवाज ना पूछे, मैं लगता है बहुत टुचरी ने है। मतलब स्वाद ले जा रहे, स्वाद ले जा रहे, आप काम करना नहीं दूजे नूं करन देना नहीं जी, आप करना नहीं दूजे नूं काम करन देना नहीं। मतलब मैं आखिरी इस प्रोग्राम दे विच जिहड़ी तुहानूं लास्ट गल पुछना चाहुंदा, क्योंकि बहुत सारे पंजाब दे लोग कह रहे हैं कि सानूं हिसाब चाहीदा, जिन्हां ने सेवा भेजी आ शायद वह तो हले तक मेरे ख्याल च सामने नहीं आए, तो बहुत सारे लोगों के सवाल ने कि सानूं हिसाब चाहीदा इन्हां नौजवानां तों, हिसाब लैण दा की ने अधिकार दिता है जे सानूं हिसाब चाहीदा जी, पता लगे ना भी थोड़ी उहदे विच इनवॉल्वमेंट कहदी है, जे तां उहदे विच इनवॉल्वमेंट है फिर तां तुसीं आखदी हिसाब लै सकदे हो, जो थोड़ी इनवॉल्वमेंट ही कोई नहीं, सदी ना बुलाई मैं लाड़े दी ताई है, मतलब मेरे अर्गे चुप करके बैठ जान भी ना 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 हिसाब दे दो जी, जी। काम किया नहीं आते जा तो उन्होंने पूछो भी तुम अज तक की किया, किसी लाया किसी गरीब गुरु की धी से लाया, किसी गरी कि बीमार से लाया, कित पहाज से लाया, हूँ कई वेखे ने फोटो आदियां ने, मतलब एक घर गए मुंडे कुछ नहीं पता बेचारा बीमार है, तो भैन की धार निकल गई, हूँ उत्थे एक अपना NRI के पैसे वाला पंजाबी उत्थे पहुँचा, तो वह मैनू लगता भी वो तो शक करना ना, तो सरकार अज तक वो गई है ना, हिंदुस्तान के जो इतों के वासी कोई बड़ा व्यापारी गया ना, अधिकारी गया ना, पॉलिटिशियन गया, तो जिड़े ने 4-5-7 हज़ार लाता उन्होंने पूछी जाते हैं भी इन्हें किमें लाता, सही लाता कि नहीं लाता, मैंने लगता भी बकवास गल कोई होर ही नहीं हो सकती धरती से। कह सो दोस्तों, अज के इस प्रोग्राम दे विच सरदार बलकौर सिंह होरां दे नाल आपां कीती गलबात, समाज सेवा ते बड़े सवाल उठते हैं, सीधी सीधी गल सरदार बलकौर सिंह होरां ने इस प्रोग्राम दे विच जिहड़ी कही है कि समाज सेवा जिहड़े भेजदे ने वो अपना हिसाब जरूर लैण, वो लै सकदे ने, जिहड़े दूसरे लोग आ वह टुचरा ना करन, ते दूसरे पासे जिहड़े सवाल आ उहनां लोकां दे ठौणे ही वाजब ने जिहड़े सेवा भेजदे ने, ते जिहड़े सेवा कर रहे ने वो भी सही तरीके ना सेवा ते अपनी जिहड़ी ड्यूटी देण, तां मेरा ख्याल ये नौबत नहीं आएगी, जिहड़ी सेवा हो रही है बलकौर सिंह जी का कहना वो सेवा जरूर हुंदी रहनी चाहीदी है, तां कि पंजाब दे लोकां दा जीवन पद्धर उपर उठा सकीए। अज दे इस प्रोग्राम दे विच बलकौर सिंह होरां दे नाल गलबात इन्नी ही, तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद जी, फिर कदे ना कदे बलकौर सिंह होरां नूं लै के तुहाडी खिदमत दे विच होवांगे हाजिर, तद तक लई सानूं दोवां दिओ इजाजत, सति श्री अकाल।